पे काम करता है, साइकिल का मतलब चक्कर के नियम पे काम करता है। इंजन एक साइकिल कितने डिग्री में 360 डिग्री इंजन का साइकिल है वो 360 डिग्री का होता है। और इसके अंदर 4 सक्शन, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट। अब टू इंजन में क्या होता है कि एक चक्कर के अंदर वो 2 क्रिया करता है। आधे चक्करों को 2 क्रिया करता है। यहाँ से 90 डिग्री पे एक क्रिया होगी, सक्शन क्रिया, फिर दूसरी कंप्रेशन क्रिया। जैसे कि इंजन यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ से यहाँ तक आता है 180 डिग्री पे, तो यहाँ से यहाँ तक में सक्शन क्रिया कर लेगा और यहाँ से यहाँ पे ये कंप्रेशन क्रिया कर लेगा। और तीसरी दूसरा राउंड है 180 डिग्री का। इस 180 डिग्री का क्रिया पावर और ये एग्जॉस्ट, ये चारों क्रिया कर लेगा। एक चक्कर में इसकी चारों क्रिया कंप्लीट हो गया। इसलिए इसको कुछ लोग बोलते, कुछ लोग का मतलब